वो अलग ही लेवल का बंदा था। कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? कारण नरेंद्र मोदी। वो अलग ही लेवल का बंदा था। भाई कांट समझ लिया क्या हो रहा है इधर। किधर से डाला तुम किधर नहीं। मैं करना Don't give up. Your teammates can still recall you. भैया जी बिल्कुल बदलू। बच्चों बिना करते हुए सीरियस मेरा बात हो गया। एक नंबर बा एक नंबर का एक नंबर बा हाल हो गया बा। नीचे में कूदना। ये भाई ग्रेनेड करेगा आई थिंकिंग। मगा लाडले मी